ये 5 जानवरों की सुपर पावर देख के इंसान भी सोच में पड़ जाए। फैक्ट नंबर 1, ऊंट। ये जनाब रेगिस्तान में रहते हैं, मगर आंखें बंद करके भी रास्ता पहचान लेते हैं। डेजर्ट का ब्लाइंड मास्टर। फैक्ट नंबर 2, हाथी। इतना भारी शरीर, लेकिन सूंड में 5 लीटर पानी ऐसे संभालता है जैसे बोतल हो। चलता फिरता वाटर टैंकर। फैक्ट नंबर 3, बाज। एक नजर डाली और 3.2 किलोमीटर दूर का शिकार भी पकड़ा। जूम लेंस नहीं, नेचर का हाई डेफिनेशन कैमरा। फैक्ट नंबर 4, पेंगुइन। समंदर का खारा पानी कोई बात नहीं, सीधा पी जाता है बिना छाने। ओशन का चलता फिरता वाटर फिल्टर। फैक्ट नंबर 5, कोयल। जमीन उसे छूना भी पसंद नहीं, पूरी जिंदगी पेड़ों पर ही गुजार देती है। फुल टाइम ट्री टॉपर।